ਧਰਮ ਇੱਥੇ ਆ ਯਾ ਯੂ نو ਧਰਮ ਦੋ ਵੇਸ਼ ਯੂ ਸੇ ਦੇ ਧਰਮ ਮੈਂ ਕਿਹਦਾ ਨੂੰ ਧਰਮ ਕੋ ਆ ਮਾਮੂ ਲਗਾ ਲਾ ਮਾਈ ਡੈਡ ਥਿੰਕਸ ਮਾਈ ਯੰਗਰ ਵਨ ਇਜ਼ ਜਸਟ ਲਾਈਕ ਇਟ ਜੋ ਮੁਰਗੀਆਂ ਪਾਲੀ ਉਨਕੀ ਵੀਡੀਓ ਮੇਰੇ ਭੈਸੋ ਕੀ ਵੀਡੀਓ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਤੋ ਦੇਸੀ ਜਮੀ ਕੀ ਬੋਲਦੇ ਪਿਓਰ ਮਿਲਕ ਤੇ ਪੜੇ ਹੋਏ ਆ ਭੈਸ ਦਾ ਦੁੱਧ ਜਬ ਸੇ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਤਬ ਸੇ ਹਮਾਰੇ ਘਰ ਮੇ ਆ ਰਹਾ ਹੈ ਤਾਰੀ ਮਾਨੋ ਢੋਕਲੋ ਇੱਕ ਲਾਫੋ ਪੜ ਸੇ ਤਾਰੀ ਮੁੰਡੀ ਫਰੀ ਜਸੇ ਖਬਰ ਨਹੀਂ ਪੜੇ ਕਿ ਤੂੰ ਆ ਵੀ ਰਹੀ ਛੇ ਕਿ ਜਾਈ ਰਹੀ ਛੇ ਯੂ ਫਾਊਂਡ ਹਰ ਨੈਕਸਟ ਡੋ ਯੂ ਫਾਊਂਡ ਹਰ ਨੈਕਸਟ ਡੋ ਗੁੱਡ ਵਨ ਬॉयਜ਼ ਗੁੱਡ ਵਨ ਯੂ ਫਾਊਂਡ ਹਰ ਔਨ ਅ ਪੋਲ ਆ ਇਵਨ ਡਬ ਫॉर ਇਟ ਬਹੁਤ ਛੋਟੀ ਸੀ ਲਾਈਨ ਸੀ ਇਹ ਬਾਤ ਹੈ ਬਾਬਾ ਤੋ ਇਹ ਲੋ ਕੀ ਇਹ ਬਾਤ ਹੈ ਬਾਬਾ ਤੋ ਇਹ ਲੋ ਅਰੇ ਆਪ ਟੈਲ ਅਸ ਕਿ ਬਚਪਨ ਮੇਂ ਆਪ ਪਿਟੇ ਹੈ ਡੈਡੀ ਥੋੜਾ ਬੜਾ ਥਾ ਤਬ ਜਾ ਕੇ ਕੁਝ ਇਸ਼ੂ ਹੁਆ ਥਾ ਪਰ ਅਦਰਵਾਇਜ਼ ਘਰ ਮੇਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਸਨੇ ਮੇਰੇ ਪਰ ਹੱਥ ਨਾ ਸਾਫ ਕੀਆ ਹੋ ਅੱਛਾ ਉਹ ਦਾਮਨੀ ਕੀ ਕਹਾਣੀ ਜਬ ਕਰ ਰਹੇ ਥੇ ਮੈਂ ਆਈ ਵਾਂਟਡ ਟੂ ਡੂ ਦ ਫਿਲਮ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਈ ਵਾਂਟਡ ਟੂ ਬੀ ਪਾਰਟ ਵਿਦ ਰਾਜ ਕੇ ਅਗਲੀ ਫਿਲਮ ਮੇਂ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਬਣਾ ਰਹੇ ਥੇ ਸੋ ਮੈਂ ਕੁਝ ਸੁਣਾਓ ਕਿਆ ਗਿਵ ਮੀ ਸਮ ਕੈਰੇਕਟਰ ਦੇ ਸੈਡ ਦਿਸ ਆਈ ਸੈਡ ਯਾ ਆਲ ਡੂ ਇਟ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਸੱਚ ਅ ਸਮਾਲ ਕੈਰੇਕਟਰ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਡੂ ਇਟ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਤਰ ਮੁਝੇ ਰਖਤਾ ਥਾ ਵੋ ਰਗੇ ਜਾਂ ਸੇ ਯੇ ਬਾਤ ਸੱਚ ਹੈ ਮੇਰਾ ਬਾਪ ਕਮ ਨਾ ਥਾ ਮਾਂ ਸੇ ਹਿੰਦੀ ਸਿਨੇਮਾ ਕੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਔਰ ਮਾਰੂਫ ਖਾਨਦਾਨੋਂ ਮੇਂ ਸੇ ਏਕ ਦਿਓਲ ਪਰਿਵਾਰ ਕੇ ਮੈਂਬਰਸ ਕੇ ਬੀਚ ਮੇਂ ਜੋ ਪਿਆਰ ਹੈ ਇਖਲਾਕ ਹੈ ਇੱਜ਼ਤ ਹੈ ਉਸੇ ਦੇਖ ਕਰ ਰਿਸ਼ਤੋਂ ਕੀ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਪਰ ਯਕੀਨ ਔਰ ਪੁਖਤਾ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ ਔਰ ਅੱਜ ਯਮਲਾ ਪਗਲਾ ਦੀਵਾਨਾ ਫਿਰ ਸੇ ਕੀ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਹੈ ਦੇ ਹੈਵ ਕਮ ਬੈਕ ਵਿਦ ਦ ਸੇਮ ਫਰੈਂਚਾਈਜ਼ ਵਿਦ ਅ ਫਿਊ ਐਡੀਸ਼ਨਸ ਐਂਡ ਅ ਫਿਊ ਸਬਸਟ੍ਰੈਕਸ਼ਨਸ ਸਨੀ ਬਾਬੀ ਐਂਡ ਕ੍ਰਿਤੀ ਹਾਈ ਹਾਊ ਆਰ ਯੂ ਯੂ ਨੋ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇਤਨੇ ਅਦਬ ਸੇ ਸੂਟ ਵੂਟ ਪਹਿਨ ਕੇ ਆਈ ਥੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੇ ਬੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਧਰਮ ਜੀ ਕੇ ਦੇਖੇ ਉਹ ਕਹਤੇ ਥੇ ਕਿ ਦੇਖੋ ਜੀ ਮਹਿਲਾਓਂ ਕੇ ਉਪਰ ਯੇ ਚੀਜ਼ ਸੂਟ ਕਰਤੀ ਹੈ ਯੇ ਚੀਜ਼ ਸੂਟ ਨਹੀਂ ਕਰਤੀ ਤੋ ਮੈਂ ਅੱਜ ਉਨਕੋ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਇਹ ਅਹਿਸਾਸ ਦਿਲਾਨੇ ਆਈ ਥੀ ਕਿ ਦੇਖੀਏ ਆਜ ਵੀ ਇਸ ਸਦੀ ਮੇਂ ਵੀ ਹਮ ਜੈਸੀ ਖਵਾਤੀਨ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਵੋ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਹੀ ਵਾਜ਼ ਨਾਟ ਫੀਲਿੰਗ ਵੈਲ ਆਫ ਕੋਰਸ ਬਟ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਵਿਲ ਚੈਟ ਵਿਦ ਹਿਮ ਅਗੇਨ ਸਮ ਟਾਈਮ ਆਫਟਰ ਦ ਰਿਲੀਜ਼ This is story mein emotion hai drama hai tragedy You know Dharam ji ne kaam kiya tha Meena Kumari ji Nutan ji muh pe haath rakh ke hasti thi vamp jo hoti thi wahi cigarette pee sakti thi wahi cheekh chilla sakti thi phool aur patthar maine youtube par phir se nikal ke dekhi तो उसमें उनका मीना जी का जो सबसे ज़रूरी चीज़ होती थी उनकी ज़िंदगी में वो थी मुझे भगवान की मूर्ति ला देना और वो विधवा थी तो कोई उन्हें टच भी नहीं कर सकता था ये वो ज़माना था और आपके ट्रेलर में तो आप इतना चीख रही हैं इतना चीख रही हैं और उन्हें वो बहुत पसंद है आई थिंक ही इज़ वन मैन हु नोज़ हाउ टू मूव अहेड विद टाइम वो अपने आप को अपडेट करते रहते हैं लाइक ही इज़ वेरी टेक सैवी ही इज़ रिसेंटली गॉटन ऑन टू इंस्टाग्राम सो आई थिंक ही इज़ One of those people जो चाहते हैं कि मैं टाइम के साथ आगे बढ़ूँ लेकिन अपने रूट्स वो नहीं छोड़ धर्म सर कीप सेइंग कि मैं वो दौर से गुजर चुका हूँ कि जब मैं बाहर से आया था तो मुझे पता है कि एक फिल्म सेट पे किसी नए इंसान का क्या यू नो एहसास रहता है एंड आई वांट टू मेक श्योर दैट यू आर कंफर्टेबल एंड आई थिंक दैट समथिंग इज पास्ड ऑन टू बोथ ऑफ देम मैं कोई चीकू वीकू लेने नहीं जाऊंगा तू जाएगा चीकू को लेने मैं नहीं जाऊंगा आपको बहुत कम पार्टीज में देखा है जो एक टिपिकल इंडस्ट्री के गेट टुगेदर्स होते हैं उसी में बहुत सारा वर्क भी डिस्कस होता है आगे के रास्ते बनते हैं हाउ कम यू आर नॉट दैट सोशल एज ऐसा कुछ नहीं है कि वो अच्छा है या बुरा है ऐसी कोई बात नहीं है इफ आई वुड ड्रिंक आई वुड डेफिनेटली गो विद आई डोंट लाइक ड्रिंक्स मेरे को उसकी स्मेल अच्छी नहीं लगती उसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता उसके बाद सिर दर्द होता वो अच्छा नहीं लगता तो क्यों करना और ड्रिंक्स सो आई एम बीन ऑलवेज अ वेरी हेल्थ काइंड ऑफ अ पर्सन हु वांट्स टू डू थिंग्स मुझे इसकी ज़रूरत है या नहीं है तो मैं क्यों करूँ सो एंड पार्टीज एंड ऑल ऑब्वियसली आई एम अ वेरी शाय गाय तो वहाँ पर जाकर क्या करना है क्यों करना है डांस करने से डरता हूँ कुछ और सो आई लाइक टू बी माई हैप्पीनेस इज बेसिकली एंड बिसाइड्स दैट आई एम मोर ऑफ अ डे पर्सन देन अ नाइट पर्सन A lot of people would get offended कि आया नहीं पता नहीं क्या समझता है फिर ऐसा तो समझ गए कि बेचारा आना ही नहीं चाहता he is not of that उस तरह से नहीं है और तो कुछ नहीं अब बॉबी क्या आपका डीएनए भी ऐसे ही है या थोड़ा इससे डिफरेंट है हर बेटा एक जैसा तो नहीं हो सकता तो क्या है भैया मैं कुछ पापा के गुण है कुछ गुण पापा के मेरे में कौन से है वो गुण वो तो मैं कितना कह चुका हूँ मैं बस ये कह सकता हूँ कि मुझे आई एम मोर आउटगोइंग बट आई एम स्टिल शाय I love going out and maybe it's just the way I looked at life. Maybe my generation looked at things differently. कितना फर्क है आप दोनों में उम्र का?
10 years. अच्छा खासा फर्क है. तो ये भी मेरे दूसरे पापा हैं. वही तो. ये मुझे डांटते थे, तू बाहर क्यों जा रहा है, पार्टी में क्या करेगा, वहाँ क्या करेगा, अंधेरा होता है, डांस करेगा, क्या करेगा, कहीं नहीं जाना है. मैं बोल रहा हूँ पापा मम्मी चले गए आउट आउट स्टेशन, मैं जाता हूँ आज शाम को. एक तो गाड़ी आती है भैया की, कहाँ जा रहा है, ऐसे मुझे जा रहा है, आउट वेरी गुड, इज दिस एनी टाइम टू गो आउट. हमने व्हाट इज योर प्रॉब्लम. तो जो बातें आपको अपने पापा से करनी थी वो आपने बड़े भाई से. पापा भी नहीं अलाउ करते थे. Really? I was never allowed to go out. Really? It has been always like that. Yeah. Even when I was small, I mean, we used to go out. 6 बजे के बाद में करते थे, but we were not इस तरह का नहीं था. 4 बजे तो स्कूल से आते थे, तो 6 बजे. But this is how we were. Very conservative families, where all these things were not important. कितनी अजीब बात है ना, लेकिन कहाँ तो he man और iron man और 2.5 किलो का हाथ, 3 किलो का हाथ, but you cry at the drop of a hat. All of us are basically क्रिस्टल क्लियर व्हाट वी आर. जब हमें गुस्सा आ गया तो चेहरे पे दिखेगा, जब इमोशनल है तो चेहरे पे दिखेगा, खुश है तो दिखेगा. हम छुपा नहीं पाते कोई भी चीज. तो उस तरह से हैं हम लोग. तो वो ऑटोमेटिकली होता रहता है. एंड वी ब्रॉट अप फ्रॉम माय ग्रैंडफादर टू ग्रैनी हम लोग. एंड वी लव इट. वी आर नॉट अशेम्ड ऑफ एनीथिंग. वी जस्ट एंजॉय इट. जानबूझ के कभी किसी को तंग नहीं करेंगे. गलती से किसी को हो गया तो फिर माफी उसी वक्त मांग लेंगे. वी आर नॉट अशेम्ड अबाउट गलत हुआ तो मैंने गलत कर दिया, मैं नहीं माफी नहीं मांगूंगा. उस तरह के नहीं है. सो दैट इज हाउ सिंपल वी आर. भाई इस एज में तो हमें सिर्फ फरिश्ते नजर आते हैं. भाई हमें तो परियां नजर आ रही हैं. सुनील जी ने अपने बेटे संजय को बहुत छोटी उम्र में हॉस्टल भेजा था. राज कपूर जी ने अपने बच्चों को रंगमंच की बहुत फॉर्मल एजुकेशन दी थी. वो अपने आप में उसको एक एजुकेशन का टूल समझते थे. आपके फादर ने ऐसी क्या चीज आपके अंदर इंस्टिल की थी जो नॉन नेगोशिएबल थी, जस्ट टू मेक श्योर दैट यू हैड गुड चाइल्डहुड एंड यू ग्रो अप इनटू फाइन जेंटलमैन. ड्यूरिंग द 60s एंड 70s दैट टाइम फादर्स यूज्ड टू वर्क हेल ऑफ अ लॉट, स्पेशली माय डैड. ही वाज डूइंग 3-3 शिफ्ट्स. ही वाज आई मीन उस वक्त 20-30 फुल में करते थे लोग, राइट? तो इतना काम करते थे. सो ऑब्वियसली माय मदर वाज देयर. Like I said, everyone was there in the house. So we grew up with all of them, but in the same format, what my father would want us to be. And Papa ji hame kuch kehte to BG Papa ko daante. My grandfather would scold my dad. I mean, so that is how the ambience was in the house. Ye nahi ki ye bada hai ya chota hai. Bobby, aapne apne chote bete ka naam Dharam rakh diya. Itni himmat. His name has this power which I don't know how to express. Dharam. And I still remember the way my grandmother used to call him Dharam. Dharam Ethaya. Yeah, you know, Dharam, the way she says it, Dharam. And so, Dharam I wanted to name my older child that, but no one let me because they thought, how will they call him by the dad's name? I said, no one calls Papa by his name. Yeah, so kya bulate hain? Bade ko? Nahi, Papa ko Papa hi bulate sab. Papa ya bade Papa. Bara beta hua, toh maine bola, abhi iska naam main Dharam rakhne wala. Papa sochte hain. Papa, mummy was a little bit, main kya dhanu Dharam ko? Mom would have had a problem. But he, my dad thinks my younger one is just like him. His personality, his nature. So, he's all the time with my dad, teaching him how to use Instagram. Are you social media savvy now? We are getting there. We are there till there. I want to be, not beyond that. No, I mean, we are there. I mean, we're trying. Whatever we communicate with the fans, and my dad is really enjoying it. वो तो लगे रहते हैं अपने जो मुर्गियां पाली उनकी वीडियो, भैंसों की वीडियो. ब्यूटीफुल. आई कुड सी पंजाब इन योर फार्म हाउस. सो पापा हैज क्रिएटेड दैट. इट्स सो ब्यूटीफुल आउट देयर. द फार्म हाउस इज लाइक पैराडाइज. वो देसी वाले वो कहे आई गेस हैं. वो बॉम्बे में बहुत. मेरे बच्चे तो देसी, आई मीन क्या बोलते हैं, प्योर मिल्क पे बड़े हुए हैं. भैंस का दूध जब से पैदा हुआ तब से हमारे घर में आ रहे हैं फार्म हाउस से, क्योंकि प्योर मिल्क तो मिलता नहीं कहीं भी. देसी घी और ये सब दही अपना. भूख लग रही है. चलो बस बहुत बातें हो गई. वेयर डिड यू फाइंड हर, टेल मी. And she's such a pretty face, one. And I really like her acting. You've been doing so well. Thank you. And you've been known for pure natural acting. I mean, not too much of glamour, but very nice, sweet. Girl next door. Yes, girl next door. I get that a lot. Where did you all find her? Can't do that. How do you next think door, he... Next door. Yeah. Next door, we found her next door. You found her next door. You found her next door. Good one, boys, good we one. Found her, we found her on a pole. Yeah, literally, I mean, recently. Yeah, recently found her on a pole. मैं चढ़ी हुई थी, उन्होंने कहा नीचे उतरो बेटा, शूटिंग करनी है. ऑनेस्टली आई हैव बीन अराउंड फॉर अ व्हाइल नाउ. आई हैव बीन डूइंग साउथ फिल्म्स एंड सो इट्स बीन अबाउट 8 इयर्स इन द इंडस्ट्री. फॉर्चुनेटली फॉर मी आई स्टार्टेड एट अ वेरी यंग एज. आई वाज 17 व्हेन आई स्टार्टेड शूटिंग माय फर्स्ट फिल्म. तो मैंने अपना डेब्यू उधर भी एक ऐसी फैमिली के साथ किया था जो द अकिनिनी क्लैन. सो आई हैड सीन दैट एंड देन आई हैव सीन दिस एंड फॉर मी आई हैव रियलाइज्ड दैट
their upbringing is very similar. They're all very grounded people. They're very easy to work with. Yes. And interestingly, I remember that very cute film, Dil Lagi. Usme bhi aap dono bhai the, sage bhai the. Usme bhi yahi tha ki aap bade hain, aap chote hain. Now then we had apne, of course, then Yamla Pagla Diwana ki puri jo franchise thi. How come you're always cast in this two brothers role? Because when they look at us, they can't see besides two brothers standing. Humne shaheed bhi ki thi. Shaheed, yes. Usme hum log bhai nahi bane. Usme mere ko kisi ne kaha tha. अरे बॉबी को वहाँ फांसी हो रही है सनी क्या कर रहा है जाता क्यों नहीं है यू नो आई हर्ड आई सेड आर दे गोइंग स्टूपिड और 1977 में फिल्म आई थी धर्म जी की धर्मवीर जिसमें आपने उनका बचपन प्ले किया था इस तरह के आप अपने बच्चों को आपने देखा नहीं कभी विजुलाइज नहीं किया कि हम भी अपने सेट पे अपनी फिल्म्स में उनको किसी छोटे से रोल में ऐसा मैंने सोचा नहीं क्योंकि आजकल इट्स चेंज्ड अ लॉट ओवर एक्सपोजर हो जाता है ओवर एक्सपोजर आजकल तो फोटो आते ही हो जाती है वायरल बच्चों की यू नो सो आई जस्ट वांट देम टू गेट इनटू दैट मैं चाहता हूं अपनी एजुकेशन पे ध्यान दें व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड नॉट गेट डिस्ट्रैक्टेड बाय ऑल दिस मैं जब छोटा था तो ऐसा सोशल मीडिया कुछ नहीं था मैं गया एक दिन करके आया मैं तो बड़ा खुश था घर आके फिर मैंने इतने हैंगर तोड़े दिखा दिखा के हथौड़े बना के लेकिन इट वाज फन क्योंकि वो सीन वही था ऐसे मारने वाला और उसको थोड़ी ना था कि पापा का ये थोड़ी ना एक ही दिन आधे दिन का भी काम नहीं था उस वक्त यही था कि ये देयर इज दिस कैरेक्टर एंड बचपन का रोल कौन करेगा दिस पापा ऑब्वियसली वांटेड बॉबी टू डू इट एंड ही जस्ट ही डिडंट एक्सपेक्ट मी टू से यस इट वाज कुछ ऐसे प्लान नहीं किया सीरियसली आई इवन डब फॉर इट वो छोटी सी लाइन थी ये बात है बाबा तो ये लो क्या ये बात है बाबा तो ये लो अरे यू नो डबिंग से मुझे याद आया बेताब की जब डबिंग हुई थी तो डैडी गए थे डबिंग देखने की आपने कैसी की है अपने बड़े तवा के वापस आए घर बोले कहाँ है सनी अब फिर आपसे करवाई उन्होंने पापा को जो उन्होंने देखा अच्छा नहीं लगा था जिस तरह से मैं डब किया था ही सैट डाउन एंड मेड मी डब द होल थिंग मेरे लिए इट वाज अ टेरर बिकॉज़ बट आई एम थैंकफुल बिकॉज ऑब्वियसली व्हाटएवर ही वाज पिन पॉइंटिंग एट दैट मोमेंट मे बी आई हैड नो कनेक्शन विद इट नो नॉलेज अबाउट इट बट तो ऐसे होता फादर बैठे हैं तो लगता है जैसे हेडमास्टर बैठा है कब मैं यहाँ से भागूँ यहाँ से कब खत्म होगा मैं कब वहाँ से भागूँ बट इट वाज नाइस बिकॉज़ इट मेड अ हेल ऑफ अ लॉट ऑफ डिफरेंस टू द होल थिंग खैर अब तो आजकल तो मैं खुद ही अपनी डबिंग कर लेता हूँ एंड लाइक इन ऑल फैमिलीज टेल अस जहाँ दो तीन लड़के होते हैं ना तो वहाँ पे माएँ भी चिल्लाती रहती हैं पापा भी परेशान रहते हैं अरे ये गिर गया अरे लड़ाई हो रही है सर फोड़ देगा ये वो तो उस चक्कर में बच्चों की खूब पिटाई हो जाती है आप टेल अस कि बचपन में आप पिटे हैं डैडी से थोड़ा बड़ा था तब जाके कुछ इशू हुआ था बट अदरवाइज घर में कोई नहीं है जिसने मेरे पर हाथ ना साफ किया हो अच्छा बिकॉज़ मैं बहुत शरारती था खेलने का बहुत शौक था बिल्डिंग में रहते थे हम लोग तो अक्सर मैं पढ़ाई मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं थी सिर्फ खेलता रहता था ऊपर से नीचे सुबह से शाम कभी यहाँ घुटने पे चोट है कभी यहाँ फिर ऊपर आते थे तो मम्मी होते तो मम्मी मारते थे आंटी थी कोई जो भी जिसका भी क्या बात कर रहे हैं या बट हम लोग ढीठ थे चल ऐसे ही करते रहते थे ये नहीं था कि अगले दिन नहीं जाएगा आदमी खेलने फिर भी जाएगा दिस बॉय ग्रू अप टू बी द मैन विद द 2.5 किलो का हाथ आई वॉज वॉचिंग सीता और गीता उसमें उनका डायलॉग था ए 3 किलो का हाथ पड़ जाएगा अरे क्या ये 2.5 किलो का हाथ इंस्टिंक्टिवली इसी तरह वहां से आया वाज दैट डायलॉग समवेयर इन द बैक ऑफ हिज माइंड ये जो डायलॉग्स की हम बात भी कर रहे हैं हमें नहीं पता था ये डायलॉग्स बन जाएंगे यू नो हम लोग पिक्चर कर रहे थे हमें पता भी नहीं था जब मैं वो दामिनी की कहानी जब कर रहे थे माई आई वॉन्टेड टू डू द फिल्म बिकॉज आई वॉन्टेड टू बी पार्ट विद राज की अगली फिल्म में मेरे दोस्त बना रहे थे सो मैंने कुछ सुनाओ क्या गिव मी सम कैरेक्टर दिस सेड दिस आई सेड आई विल डू इट दिस इज सच अ स्मॉल कैरेक्टर आई सेड आई वांट टू डू इट एंड वी डिड द होल थिंग और सो कुछ किसी को नहीं पता था क्या होने वाला है इस लगने के बाद फिर जो भी हुआ सो हुआ एंड दैट्स द वे आई सी सिनेमा हम लोग जो बातचीत करते हैं आई फॉर मी सिनेमा इज हैज टू बी जहां हम लोग कोशिश कर रहे हैं हमें खुद को नहीं पता हम क्या करने जा रहे हैं एंड देन इवेंचुअली उसका कुछ अच्छा रिजल्ट निकल जाए सो इट्स अ गुड फैक्टर नहीं हुआ तो आगे दूसरी फिल्म करो आज के जमाने में क्या हो गया कि हम ये हिट फिल्म है तो बनाओ ये हिट फिल्म है तो बनाओ यू नो तो वो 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 एक खूबसूरती गायब सी हो गई है Oh,
इमोशन है, ड्रामा है, ट्रेजेडी है। बस इस बार पापा इज नॉट प्लेइंग अ फादर इन द फिल्म, हम दोनों भाई हैं एंड वी जस्ट वांटेड टू मेक इट मोर अर्दी, तो वी जस्ट मिक्स टू कल्चर्स अप, पंजाब एंड गुजरात, एंड देन द स्टोरी इज वेरी सिंपल एंड देन इट गोज इनटू द एवरीथिंग, बट इट्स अ हैप्पी फिल्म, इट्स अ फिल्म वेयर आप रोगे भी लेकिन देयर इज इट्स अ बॉन्डिंग, इट्स आई मीन बहुत ही अपने में काफी रोना था ना, अपने में बहुत रोना था जिसकी वजह से पापा ने कहा था कि नहीं अभी अगली बार हम आपको हंसाएंगे, तो वहां से ही फ्रेंचाइजी शुरू मींस वाईपीडी शुरू हुई। अरे रफ्ता रफ्ता देखो आप मेरी लड़ी है, अरे आप जिससे लड़ी है वो पास मेरे खड़ी है, अरे रफ्ता रफ्ता देखो रफ्ता रफ्ता देखो। तारी मानो ढोकलो एक लाफो पड़ से तारी मुंडी फरी जैसे खबर नहीं पड़े कि तू आवी रही छे कि जाई रही छे। इट्स वेरी वेरी सिचुएशनल, इट्स नॉट इंटेंशनली कि हाँ ये गैग डालना है तो हम लोग डाल रहे हैं। आई थिंक एज अ फिल्म इट्स एवरीडे एंड आई थिंक पीपल विल वॉक आउट विद अ वेरी बिग स्माइल बिकॉज यू कैन सी द बॉन्ड between all characters. I think वो सबसे बड़ी highlight है इस movie की, that the characters are very well knit. आप लोगों को गुजराती होने का नाटक करना होगा। केम छो बधा जलसा मा पार्टी क्या छे की रोला पाया केम छो सारू छो बराबर छे बराबर छे तारी मानो ढोकलो एक लफो पड़ से तारी मुंडी फरी जैसे खबर नहीं पड़े कि तो आवी रही छे कि जाई रही छे। 40 का थोड़ी मैं तो 39 का हुआ हूं। क्या फर्क पड़ता है, एज इज जस्ट अ नंबर। Sunny G is in the film. Yeah. So it was so nice to work with him because Shatruji, Rekha ji, and of course Shatruji has done a cameo in the film, and then Rekha ji and Salman and Sonakshi, so it was fun doing this film. And Bobby जब आप बड़े हो रहे थे तो you were clearly somewhere in the middle. एक डैडी थे, उसके बाद एक बड़े भाई थे जिनके जमाने डिफाइंड थे, उनकी फिल्मों ने बताया था हमको कि दरअसल ये दौर कैसा था, 50s 60s का कैसा था, 80s 90s कैसा था, एंड यू काइंड ऑफ केम इन अ टाइम व्हेन थिंग्स वर चेंजिंग। टेल मी व्हाट वाज योर आइडिया ऑफ अ ग्रेट वुमन। आई मीन देयर इज नथिंग ग्रेटर देन माय मदर बिकॉज ऑल माय ग्रैंडमदर, आई मीन आई हैव ग्रोन अप लर्निंग फ्रॉम देम। मेरी दादी बीजी, वुमेन आर सेल्फलेस, दे डू मोर फॉर यू देन एनीवन एल्स कैन। हम लोग बीमार होते तो हम करते थे हाय हाय, माँ कभी हाय हाय नहीं करती, हमेशा आपकी फिर भी ख्याल रखेगी, बीमार होंगे तो भी आपके पास आएंगे। She was more solution oriented क्योंकि I mean it's she had to come up with a solution. Mothers always give the solution. You know that's how it is. True. What was your biggest struggle in life? What is the thought that drove you? I've always been a basically a sports guy, so I've always known how to move ahead. Even if I fall down, I have to still get up and move ahead. So that has been my kind of a person I've been. So, कोई difficulties हो या कुछ भी हो, मैं ये नहीं करता हाँ अब मैं क्या करूँ, ठीक है तो, सोच कर तो कुछ नहीं होगा कि बंद गायब तो नहीं हो जाएगी, so face it and move ahead. So that has been my, that's how I function always. Elder brother syndrome also, कि मैं घर का बड़ा हूँ? वो बाद में आया, पहले तो इतना पता भी नहीं था, खुद छोटे थे उस वक्त, dad was there and so अभी भी पापा ही हैं, but definitely. See, struggle is when you create your own difficulties. That's what it is. क्या बात है? And that's when you struggle. So once you overcome your difficulties, once you realize your mistakes, then there's the struggle becomes fun. You start enjoying it. Okay. And then you work harder and harder to do better and better in life. And nothing, no disappointments can come in your way as a negativity. So that's what it is. Thank you and all the best. Thank you. Thank you. Thank you so much.